Hey guys, it's Ankit and you are watching our new YouTube channel. Let's unbox it. This is BEARDO GodFather combo set. Let's unbox. सबसे पहले तो यहाँ आपको तीन चीज़ देखने को मिलेगा। सबसे पहले आता है बियर्ड ऑयल, जो आपको बाज़ार में अलग से भी मिल जाएगा। उसके बाद जो आता है वो है वैक्स, ये भी आपको अलग से मिल जाएगा। एंड लास्ट में आता है फेस वॉश, ये भी आपको मिल जाएगा बाजार में अलग से। ये रहे 3 प्रोडक्ट जो आपको इसके अंदर मिलेगा। अब अलग अलग करके मैं दिखा रहा हूँ। मैंने आपको पहले ही 3 चीजें अनबॉक्स करके दिखा दिया है। तो फर्स्ट आता है हेयर वैक्स, सो लेट्स अप्लाई इट। नहीं तो लेट्स अप्लाई इट। बाल तो मैंने पहले ही सेट कर लिए। तो नेक्स्ट आता है बियर्ड ऑयल, सो लेट्स अप्लाई। सबसे लास्ट में आता है फेस वॉश, सो लेट्स अप्लाई। So if you like this video, so please like, comment and share and do subscribe. Thank you.